तो गाइज आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला होगा गाइज, यदि आपने भी इंस्टाग्राम से कोई भी रील्स को अपनी गैलरी में डाउनलोड किया है और उस रील्स में म्यूजिक नहीं आ रहा है या फिर गाइज आवाज़ नहीं आ रही है, तो गाइज आप इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे कर सकते हैं। तो गाइज जब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और गाइज बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस करके ऑल पर सेट कर लेना, जिससे ही गाइज नहीं आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। तो गाइज वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले गाइज आपको अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर रील्स वाला ऑप्शन शो करेगा, तो रील्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए आपकी जो रील्स है वो सभी जो रील्स है वो यहाँ पर शो करने लग जाएगी। तो यहाँ से गाइस आप कोई भी रील्स को यदि गाइस आप अपनी गैलरी में सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पर गाइस बहुत सारी रील्स जो है वो यहाँ पर आपको शो करने लग जाएगी। तो यहाँ से गाइस आप कोई भी रील्स को अपनी गैलरी में सेव कर सकते हैं। पर यदि गाइस आप इस रील्स को गलत टाइप से यदि गाइस इस रील्स को यदि गाइस आप अपनी गैलरी में सेव करते हैं तो गाइस आपको उसका म्यूजिक जो है, बैकग्राउंड म्यूजिक जो है वो यहाँ पर नहीं आएगा गाइस। तो इसके लिए गाइस आपको ठीक से इसे गाइस अपनी गैलरी में डाउनलोड करना रहता है। तो इसके लिए गाइस आपको कुछ नहीं करना है, मैं एक नया ट्रिक बताने वाला हूँ, जिस ट्रिक से गाइस आप अपनी जो इस रील्स को अपनी गैलरी में सेव करेंगे तो गाइस आपको जो म्यूजिक है वो बहुत ही तेज सुनाई देगा और गाइस उसमें कोई भी यहाँ पर बैकग्राउंड म्यूजिक में कोई भी खराबी नहीं आएगी गाइस। तो इसके लिए गाइस आपको कुछ नहीं करना है, नीचे की साइड यहाँ पर देखिए एरो वाला ऑप्शन शो करेगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते गाइस हमारे सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस शो करेगा और यहाँ पर गाइस ऐड टू स्टोरी वाला ऑप्शन शो करेगा, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे गाइस आप यहाँ पर ऐड टू स्टोरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे कुछ टाइम के गाइस आपको यहाँ पर लोडिंग लेगा, फिर गाइस आपका जो इंस्टाग्राम स्टोरी पर यहाँ पर देखिए ऑप्शन रील जो है वो यहाँ पर शो करने लग जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इंस्टाग्राम स्टोरी पर ये जो रील्स है इसका आवाज भी कुछ इस टाइप से शो कर रहा है। तो यहाँ पर गाइस आपको ऊपर की साइड यहाँ पर देखिए 3 डॉट वाला ऑप्शन शो करेगा, तो यहाँ पर गाइस आपको 3 डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर गाइस सेव वाला ऑप्शन शो करेगा। तो यहाँ पर जैसे ही गाइस आप यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो कुछ टाइम गाइस आपको यहाँ पर प्रोसेसिंग लेगा और गाइस आपका जो रील्स वीडियो है वो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा म्यूजिक के साथ। तो यहाँ पर कुछ टाइम गाइस आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। तो ये जो प्रोसेसिंग है थोड़ा लंबा भी हो सकता है, क्योंकि गाइस जितना लंबा वीडियो होगा उतना लंबा प्रोसेसिंग भी हो सकता है गाइस। तो कुछ टाइम गाइस आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो ये वीडियो है वो हमारी गैलरी में सेव हो गया है। तो जैसे कि मैं यहाँ से बाहर आ जाता हूँ, बाहर आने के बाद मैं अपनी जो मोबाइल की गैलरी है उसे यहाँ पर ओपन करके गाइस आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि मैं यहाँ पर अपने मोबाइल की गैलरी ओपन करता हूँ तो यहाँ पर देखिए हमें यहाँ पर अपना जो एल्बम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर गाइस आपको यहाँ पर वीडियोस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए गाइस आपको जो वीडियो है वो यहाँ पर शो करने लग जाएगा। तो यहाँ पर देखिए गाइस अभी जो हमने रील्स वीडियो सेव किया था वो यहाँ पर हमें शो करने लग गया है गाइस, और इसमें गाइस म्यूजिक भी बिल्कुल ही साफ सुनाई देगा गाइस। तो इस तरह से गाइस यदि गाइस आपको भी अपने इंस्टाग्राम रील्स में म्यूजिक की प्रॉब्लम कुछ शो कर रही है तो गाइस कुछ इस टाइप से अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं गाइस। तो उम्मीद करता हूं गाइस आपको वीडियो चलोगे और वीडियो चलोगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए गाइस, ताकि ये जनरल वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। थैंक यू गाइस।